تمام دوست احباب بالخصوص جو میڈیا سے وابستہ افراد دوست یہاں پہ آئے ہیں شارٹ نوٹس پہ یہاں پہ تشریف لائے ہیں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا پریس کانفرنس میں موجود میں اپنے قائدین کا سب سے پہلے آپ کو تعارف کرتا چلوں اس کارواں کے قائد بھائی مقام چیئرمین مقبول پر شہید کے دست راست حماد اللہ خان کے سپاہی جو 13 سال مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جیلوں میں مقید رہے جو اس کارواں کو لیڈ کر رہے ہیں چونکہ ان کا ڈائلسس ہو رہا ہے وہ اس وقت اس مجلس میں شریک نہیں ہے جناب عبدالحمید بٹ صاحب کی تو ان کی غیر موجودگی میں ہماری اس کارواں کو جو لیڈ کر رہے ہیں ہمارے بزرگ رہنما وائس چیئرمین جناب حافظ انور سماوی صاحب ان کے ساتھ ہمارے دوسرے بزرگ رہنما وائس چیئرمین جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کمانڈر فاروق صاحب ہیں ان کے ساتھ ہمارے مرکزی سیکرٹری فائنانس خواجہ منظور احمد چشتی صاحب ہیں اور میرے بائیں جانب جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل جناب ساجن صدیقی صاحب ہیں میرے ساتھ یہاں پہ کھڑے ہیں جموں کشمیر لبریشن فرنٹ آزاد کشمیر گلگت بلتستان زون کے صدر ڈاکٹر توقیر گیلانی صاحب میرے بالکل دائیں جانب جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے وائس چیئرمین جن کا سری نگر سے تعلق ہے سلیم ہارون صاحب ان کے ساتھ ہمارے اسٹوڈنٹس ونگ کے چیئرمین جناب عبدالرحیم ملک صاحب ایڈوکیٹ اور ان کے ساتھ ہمارے سپریم کاؤنسل کے ممبر سردار انور صاحب اور یہاں پہ موجود جملہ سپریم کاؤنسل کے ممبران زون کے یہاں پہ ہمارے ذمہ داران نائب صدور جنرل سیکرٹریز اور جملہ جو یہاں پہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے کارکنان ہیں ان سب کی طرف سے آپ دوستوں کا شکریہ آپ کو پتہ ہے 5 اگست مودی کی جارحیت کے بعد جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا اجلاس 8 اگست کو ہوا جس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم سیز فائر لائن کو توڑ کر اس سیز فائر لائن کو مسمار کر کے ریاست کو جوڑنا ہے اس لیے ہم نے اس سیز فائر لائن کو کراس کرنے کا ارادہ باندھا تھا جس میں 3 مقاصد ہمارے تھے مقبوضہ کشمیر میں عوام جن کے ساتھ گزشتہ 3 دہائیوں سے بالخصوص گزشتہ 67-68 دنوں سے جو لاک ڈاؤن میں ہیں بھارتی ریاستی دہشت گردی کے شکار ہو رہے ہیں ان کے ساتھ اظہاری یکجہتی اور بھارتی ریاستی دہشت گردی کے خلاف اپنا احتجاج اور بین الاقوامی برادری بالخصوص اقوام متحدہ کی اس مسئلے کشمیر کے منصفانہ پائیدار پرامن جمہوری اور انصاف پر مبنی حل کے لیے ان کی توجہ مبذول کرانا ہے اس سلسلے میں کمپین چلی پورا 1.5 مہینہ اور اس دوران ہم کوشش کرتے رہے کہ قومی سطح پہ یہ کال آئے بدقسمتی سے وہ سارا ہم نے بیان آپ کو کیا وہ ممکن نہیں ہو سکا تو جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نے اپنے اعلان کے مطابق 4 اکتوبر کو ممبر سے لے کر مظفر آباد تک کا ایک بہت بڑا کاروان لایا جو 5 اکتوبر کو مظفر آباد سے چکوٹی کی طرف روانہ ہوا 5 اکتوبر کو رات دری دوپٹہ دی گئی اور 6 اکتوبر ہم اس مقام پہ آئے جہاں ہم نے اپنے سامنے رکاوٹیں پائیں اور اس مارچ پیسفل پرامن مارچ کو ہم نے دھرنا میں تبدیل کیا جس کا باضابطہ اعلان بھی 7 اکتوبر کو اسی ٹینٹ کے اندر اس کا اعلان کیا گیا اور ساتھ ہی ہمارے مطالبات بھی سامنے آئے جس میں ہم نے گزارش کی تھی یا تو یہ کنٹینر ہٹائے جائیں یا پھر ہمارے مطالبات کہ اقوام متحدہ کے کوئی نمائندہ یا P5 ممالک کے نمائندگان ہمارے پاس لائے جائیں جن کے ساتھ ہم مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بات چیت کریں اور ان کو ایک میمورینڈم یاداشت پیش کریں اور اس کے بعد اس دھرنا کا اختتام ہوگا بدقسمتی سے ابھی تک ایسا ممکن نہیں ہوا اگرچہ حکومت آزاد کشمیر نے فارن آفس پاکستان کو 7
अक्टूबर को ही एक खत रवाना किया गया, जिसके बारे में हमें चंद दिन पहले, हमारी जो दो दिन पहले, तीन दिन पहले जो हमारा हुकूमत की सतह पे जो मुज़ाकराती टीम आई थी उनके साथ बातचीत हुई, उन्होंने उसका सबूत भी किया, वो खत में उन्होंने रवाना किया कि हमने अपनी तरफ से कोशिश की है और मज़ीद भी कोशिश जारी रहेगी। ताहाल अभी तक, तब से लेकर अभी तक कोई रابطہ हुकूमत के साथ हमारा नहीं हुआ। अगरचे आज सुबह एक रابطہ हुआ, लेकिन हम चूँकि एक अपनी मीटिंग में मसरूफ थे इसलिए बात नहीं हो सकी। हमें उम्मीद है कि अगर वो रابطہ बहाल होता है, जो भी सामने सूरत हाल आती है, तो आप तक वो आगाह किया जाएगा। अब चूँकि एक ऐसा माहौल पैदा हुआ है कि मिन जुमला कश्मीरी कौम इस वक्त जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के इस काल के पीछे खड़ी है। आपने देखा इन आठ दिनों में रियासत आज़ाद कश्मीर के अंदर मौजूद तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज़ के नुमाइंदगान, लीडरान, क़यादत यहाँ पे इजहार यकजहती के लिए आए। बाज़ लीडरान ने फ़ोन पर हमारे साथ इजहार यकजहती किया, लेकिन अक्सर तादाद लीडरान की जो यहाँ कैंप पे आए और हमारे साथ इजहार यकजहती किया, जिससे ये साबित हुआ कि रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर मौजूद तमाम तर तबकाए फिक्र से वाबस्ता अफराद, चाहे वो सियासी क़यादत हो, चाहे वो सिविल सोसाइटी से वाबस्ता नुमाइंदगान हो, और बल्कि इस हद तक मैं जाऊँगा कि निचली से निचली सतह तक की ट्रेड यूनियन लीडर्स जो हमारे साथ मौजूद हैं, एक तो आज़ाद कश्मीर भर की बिलखसूस मुजफ्फराबाद और बाकी अजला के ट्रेड यूनियन लीडर्स, लेकिन हमने परसों देखा कि निचले तबके के ताजर हजरात, ट्रांसपोर्टर हजरात, जिसमें एक बहुत बड़ा काफिला रिक्शा ड्राइवर्स की यहाँ पे आए, तो मैं समझता हूँ कि सबसे पहले उन तमाम रिक्शा ड्राइवर्स एसोसिएशन को हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं और उनको इस अमल पे उनको सराहते हैं। तो इस कदर हमारे इस कैंपेन को सराहा गया, इस कदर हमने पाया कि आज़ाद कश्मीर के अंदर एक और एक कश्मीरी हमारे इस स्लोगन के साथ है। मकसद बुनियादी हमारा ये है कि कश्मीरियों का अपना बयानिया सामने आए। मकसद हमारा इस धरने का या इस तरह की जो कोशिशें हमारी हैं, जो आगे भी इंशाल्लाह अगर हम जिंदा वापस गए, जो हम आगे भी इस तरह की कॉल्स और इस तरह के प्रोग्राम देते रहेंगे, जिससे मसले कश्मीर का बुनियादी और असल फरीक उस जो अभी तक गायब है सीन से, उसको नुमाया तौर पर वो सामने आए और दुनिया उसको रिकॉग्नाइज करें, क्योंकि ये कोई हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान सरहदी तनाज़ा नहीं, कोई ज़मीनी तनाज़ा नहीं कि अक्वामी आलम सिर्फ इन दो मुल्कों को कहे कि आप मसले कश्मीर का बातचीत के ज़रिए हल निकालें। तो इस हवाले से हमारी ये कोशिश अभी जारी है और ता हुसूल आज़ादी और खुद मुख्तारी, ये इंशाल्लाह हमारी कोशिश जारी रहेगी। तो इस हवाले से मैं ज़रूर, जिस तरह से आज़ाद कश्मीर की हुकूमत और आज़ाद कश्मीर के पार्लिमानी लीडरान ने हमारे साथ यकजहती किया और फिर आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने एक ख़त भी फॉरेन ऑफिस की तरफ रवाना किया, बदकिस्मती से अभी तक इस कदर गैर संजीदगी का मुजाहरा किया गया कि उस खत का उन्होंने अभी तक जवाब देना भी गवारा नहीं समझा। तो इस हद तक उनकी गैर संजीदगी और मसले कश्मीर से एक डिफरेंट अंदाज में आगे आने की जो समझते हैं हम कश्मीरी, बुनियादी चीज़ हमारा क्या है मकसद, हम कहते हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर जुल्म ज्यादती हो रही है, तो वहाँ के अवाम के साथ इजहार यकजहती, ये हम तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जितने भी आज़ाद कश्मीर या भारतीय मकबूजा कश्मीर, पूरी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर मौजूद तमाम तर सियासी पार्टीज का तीन नुकात पर इकट्ठ है। एक कि मकबूजा कश्मीर के अवाम के साथ इजहार यकजहती, दो भारतीय रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ एहतजाज, और तीसरा जो हमारा मुतालबा है जिस पर अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज मुश्तमे हैं, वो है कि इस मसले का हल बुनियादी फरीक जो है रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम उनको करना है। तो उनको ये हक देना है कि वो अपना मुस्तकबल किस अंदाज में संवारते हैं, जब वो घड़ी आएगी
फिर हम आपस में लड़ेंगे, लेकिन अभी ये लड़ने का मौका नहीं है। तो इस हवाले से वो तमाम तर जमातों से वाबस्ता अफराद, तमाम तर नजरियात से वाबस्ता जमातें इस बात पर मंतज है कि रियासत जम्मू कश्मीर का फैसला जो भी होना है वो रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम ने करना है। तो इसलिए अभी तक जो इनडिफरेंट एटीट्यूड फॉरेन ऑफिस पाकिस्तान की तरफ से आया, हमें उस पर बेहद अफसोस हुआ है, मायूसी हुई है, और उम्मीद करते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान बिलखसूस फॉरेन ऑफिस ऑफ पाकिस्तान वो हमारे इन मुतालबात पर जो उन तक हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने पहुँचाए हैं वो उस पर एज ए स्टेट, चूँकि उनका दावा है, उनका दावा है कि रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम के लिए हक की खुद इरादियत को वो तस्लीम करते हैं, इस पूरी रियासत जम्मू कश्मीर को वो मुतनाज़ तसव्वुर करते हैं, और बल्कि खुद वो इसका वकील भी अपने आप को कहते हैं, और इस हद तक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान गया कि मैं पाकिस्तान कश्मीरियों का अब एम्बेसडर भी बनूंगा। तो इसलिए इन तमाम ताल्लुकात की बिना पर और अपने इस स्टैंड के बिना पर उन्हें हुकूमत आज़ाद कश्मीर की तरफ से जो हमने उन तक उनके ज़रिए मुतालबात पहुँचाए एज अ स्टेट ऑफ पाकिस्तान, इस पर वो अपनी कोशिशें और काविशें जारी रखें। हमारा बुनियादी ये मुतालबा है कि P5 और यूनाइटेड नेशंस का जो नुमाइंदे हैं वो हम तक पहुँचें, उनसे हम बातचीत करें और उनके साथ उन तक हम अपनी याददाश्त पहुँचाएँ। और अभी तक हम अपने इस मुतालबे पे कायम हैं, किसी तरह भी हमारे मुतालबे पे के अंदर किसी किस्म की न लग्जिश आएगी, हर सूरत में हम उनको इधर देखना चाहते हैं ताकि हम अपना बयानिया अपना केस उन तक बेहतर अंदाज में पहुंचा सकें। तो इसलिए इस इनडिफरेंट एटीट्यूड और अक्वामे मुत्तहदा का जो रवैया अभी तक रहा इस चीज़ के खिलाफ, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट ने गुज़श्ता कई दिनों से इसी टेंट के अंदर मुख्तलिफ किस्म की तजावीज़ हमारे सामने आई जिन पर हम इन दिनों गौर भी करते रहे। देखिए जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का ये पुरामन मार्च और फिर धरना किसी भी सूरत में हम इसको तशद्दुद में तब्दील नहीं करना चाहते हैं, और 8 दिन और जो हमारे 2 दिन लगे रास्ते में आए हुए इस बात ने ये वाजह किया कि हमारा कोई कारकुन तशद्दुद की तरफ जाना नहीं चाहता। मगर यह भी हकीकत है कि जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट को ज्यादा देर न आजमाया जाए, इसलिए हम एक बार फिर ये अपील करते हैं कि जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर की तरफ से लेटर लिखी गई फॉरेन ऑफिस को, फॉरेन ऑफिस इस पर अमल करें, इस पर कोशिशें करें, सेक्रेटरी जनरल के ये जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट या यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल को वो इमरजेंसी बुनियादों पर एज ए मैटर ऑफ इमरजेंसी उनको ये सूरत हाल बताएं, चंद किलोमीटर के फासले पर सीज फायर लाइन पे मौजूद आर्मीज खड़ी हैं, आए दिन यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ फायर होता है जिसके नतीजे में शहादतें और लोग जख्मी उनकी इमलाक तबाह होती है। हाल ही आपने देखा नीलम के अंदर क्या हुआ, और ऐसा मुमकिन है शायद इस साइड भी फायरिंग हो और गोलाबारी हो जिसका हम भी शिकार हो सकते हैं। इस इमरजेंसी और इस सूरत हाल इसकी संगीनी का उन तक पैगाम पहुंचाया जाए और उनके नुमाइंदगान उनको रिक्वेस्ट की जाए वो हमारे पास आए ताकि हम उनसे बातचीत कर सकें और उनको अपनी याददाश्त पेश कर सकें। इस इनडिफरेंट एटीट्यूड के खिलाफ और अपने मुतालबात को मजीद जो हमारे पास तजावीज़ आएँ उनमें फ़िलहाल हम सिर्फ एक तजवीज़ को आजमाना चाहते हैं। मैं एक बार फिर ये दोहराना चाहता हूँ कि जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के कारकुन को ज़्यादा देर न आजमाया जाए, कहीं ऐसा ना हो कि फिर यहाँ पे हालात ख़राब हों। तो इसलिए इस सूरत हाल से निपटने के लिए, इसको पुरअमन रखने के लिए
आज भी हम पुरामन रास्ते ही इख्तियार किए हुए हैं। इसलिए जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की पूरी क्यादत, जिसमें मरकजी क्यादत, जिसमें सून की क्यादत, जिसमें हमारे आजाद कश्मीर बल्तिस्तान के अंदर जो जिलई क्यादत है, और बिलखसूस नौजवानों पर मबनी जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स लिबरेशन फ्रंट की क्यादत कल से यहाँ पर मरहलावार भूख हड़ताल का आगाज करेंगे। हम ये समझते हैं कि यह एक पहला कदम है और यह भी हमारा पुरमन एक एहतजाज है। हम समझते हैं कि इस पहले मरहले पे हम अभी साजिद सिद्दीकी साहब जो डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं, इनके पास ऑलरेडी जो क्यादत ने इनको अपने नाम लिखवाए हैं, मजीद जो इन इस क्यादत के साथ कारकुनान में इस भूख हड़ताल में बैठना चाहते हैं उनका वो लिस्ट उन तक पहुँचाएँ जो जो इसमें इंटरेस्टेड है। एक ग्रुप पूरा 24 घंटे यहाँ पे भूख हड़ताल करेगा, जब 24 घंटे मुकम्मल होंगे तो अगला ग्रुप अगले 24 घंटे के लिए भूख हड़ताल करेगा। और ये हथियार हमारे पास तब तक है, हम इसके बाद अगर ये मुतालबात पूरे नहीं हुए फौरी तौर पर तो इसके बाद हम इनडेफिनिट ता मर भी भूख हड़ताल यहाँ पे शुरू कर सकते हैं। ये हमारे इसके अलावा भी बेशुमार तजावीज हमारे सामने हैं जो हम अगले मरहले में जिसका हम अगर जरूरत पड़ी उसका भी हम सहारा ले सकते हैं। साथ साथ हम जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की जो ओवरसीज जोन है उनसे भी हमारा राबता है, मजीद भी करेंगे। वो भी अपने अपने हिसाब से यूनाइटेड नेशंस मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप जो है उनके दफातर के सामने वो प्रोग्राम्स करेंगे। वे हमने उन तक छोड़ा जो भी उनके लिए बेहतर हो, चाहे वो एहतियात के दौरान मजाहरा करें या यादाश्त पेश करें या उनके सामने भूख हड़ताल करें, जिसका आगाज जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट यूरोप जोन ने किया है। गुज़श्ता आज दूसरा दिन है, फिनलैंड में फिनलैंड का कैपिटल हेलसिंकी, वहाँ जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के यूरोप जोन के सदर जनाब तनवीर अहमद चौधरी की क्यादत में आज दूसरा दिन है, उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के ऑफिस के सामने एक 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 तामर्ग उन्होंने ऐलान किया है भूख हड़ताल का, जो आज दूसरे दिन में दाखिल हो चुका है। और इसी तरह हमने अपने ओवरसीज जोन्स को इख्तियार दिया है, आया वो मुजाहरा करके मेमोरेंडम देंगे या भूख हड़ताल करेंगे या हम उनके साथ मशावरत करके वो तय कर लेंगे। साथ साथ अब चूंकि एक ऐसा मरहला आन पड़ा है, ऐसा क्रूशल फेज अब आन चुका है, ऐसा फैसला कुन मरहला अब आ पड़ा है, अभी जितने भी हमारे कारकुनान आजाद कश्मीर में मौजूद है हमने उन सब को कॉल किया है कि वो फौरी तौर पर कल तक धरना कैंप में शुरकाए धरना से के साथ उनके पास वापस आए आ मिले। और इंशाल्लाह कल से यहाँ पे मजीद इस हवाले से बढ़ चढ़ कर एक्टिविटीज होंगी। अगरचे एक ग्रुप भूख हड़ताल पे होगा लेकिन बाकी जो एक्टिविटीज हैं वो भी जारी रहेंगी। और साथ साथ हमने आज़ाद कश्मीर भर के आवाम के लिए एक कॉल देना हम समझते हैं इनको कि अब इस अहम और क्रूशल फेज के लिए वो तैयार रहें। किसी भी वक्त कोई भी ऐसी कॉल आ सकती है कौम के लिए कि हम इस सीज फायर लाइन को तोड़ने पे मजबूर हो जाएंगे, तो इसलिए हमारा आज़ाद कश्मीर भर के आवाम के लिए ये पैगाम है, ये कॉल है कि वो बिल्कुल तैयार रहें अपने भाइयों के पास, अपने बहनों के पास जाने के लिए और इस मनहूस सीज फायर लाइन को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए तैयार रहें। उसके लिए जितनी भी जाने हमारी जाएं उससे जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का कारकुन दरेक नहीं करेगा। तो इसलिए ये चंद गुजारिशात थी जो आप तक पहुंचानी थी। आप में से अगर कोई सवाल हो तो डायरेक्ट मुझसे कर सकते हैं। धरने की टाइमिंग क्या है, किस टाइम शुरू सॉरी इसकी ये सुबह 10 बजे से शुरू होगा, सुबह 10 बजे से शुरू होगा अगले रोज 10 बजे तक। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट ने
مقبوضہ کشمیر میں باقاعدہ عسکری کارروائیوں میں حصہ لیا اور جدوجہد کی اور اس کے بعد پرامن مسئلے کے حل کی جانب بڑھے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنی محنت اتنی شہادتوں کے بعد اگر ہندوستان کشمیر کو چھوڑنے پہ آمادہ نہیں ہے تو آپ کی اس پرامن آواز کو کون سنے گا؟ دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ ہندوستان اسی طرح رکھے گا. بالآخر ان کو کشمیریوں کی جو آواز اس کو تسلیم کرنا پڑے گا. آج اقوام عالم میں گونج ہے مسئلہ کشمیر کی. آج اقوام عالم میں حق خود ارادیت کی گونج ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ استبدادی قوتیں جو ہیں جو طاقت کے بل بوتے پر عوام کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. آج بھی آپ نے دیکھا 67-68 دنوں سے لاک ڈاؤن ہے لیکن اس کے باوجود کشمیری قوم اپنے حق کی آزادی سے دستبردار نہ ہوا نہ ہوگا. یہ تحریک تا حصول آزادی جاری و ساری رہے گی اور ہندوستان کو بالآخر عوام کے سامنے سر نگو ہونا پڑے گا. سر پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر حکومت جو ہے وہ ایز اے لوکل اتھارٹی یو این کے پاس ریکگنائز ہے, تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آزاد کشمیر حکومت کو براہ راست یو این کو بھی لکھنا چاہیے؟ ہمارے پاس جو اطلاع آئی ہے, ہم نے جو مذاکرات کار وہاں سے آئے, ہم نے ان سے یہی درخواست کی حکومتی سطح پر آپ ان سے رابطہ کریں. آپ کے ذاتی رابطے بھی ہیں وہ بھی آپ استعمال کریں. آپ کے پریزیڈنٹ جو اس وقت ہے وہ ڈپلومیٹ رہے ہیں, ان کے اپنے رابطے ہیں وہ بھی استعمال کریں اور اس کے بعد اگر نہیں ہوا تو پھر آگے بڑھیں. انہوں نے ہمیں جواب دیا جی ہم نے اپنی حد تک کوشش کی لیکن وہاں ممبر سٹیٹ کس طرح کا کام کر سکتی ہے اور ہم نے اپنی طرف سے حکومت کی طرف سے اور ذاتی سطح پر بھی کوششیں کی اور ہمیں انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پروٹوکول میں یہ نہیں ہے کہ ہم کسی آرگنائزیشن کے پاس یا کسی اس طرح کے پولیٹیکل اجتماع کے پاس جائیں انلیس کہ ہمیں ہیڈ کوارٹر سے کوئی اس طرح کا کوئی حکم نامہ آئے. تو اس لیے ہیڈ کوارٹر سے حکم نامہ آنے کے لیے ممبر سٹیٹ کو اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کوئی پیش رفت کرنی چاہیے. دیکھیے حال میں مکمل ہو چکا ہے تو آپ لوگوں کا آپ دوستوں کا ایک بار پھر پوری کیا یہ وطن ہمارا ہے, یہ وطن ہمارا ہے, اس کی خاطر ہم لڑیں گے, اس کی خاطر ہم لڑیں گے, اس کی حفاظت ہم کریں گے, اس کی حفاظت ہم کریں گے, اس پر حکومت ہم کریں گے, اس پر حکومت ہم کریں گے. کشمیر کے وارث زندہ ہے, کشمیر کے وارث زندہ ہے, سری نگر کے وارث زندہ ہے, نہ چکنے والے زندہ ہے, نہ بکنے والے زندہ ہے, نہ مٹنے والے زندہ ہے, کشمیر کے وارث تمہاری منتظر شوق میرا شوق یہ وطن ہمارا ہے, یہ وطن ہمارا ہے, اس کی کھو
خاطر ہم لڑیں گے اس کی خاطر ہم لڑیں گے اس پہ حکومت ہم کریں گے ہم کیا چاہتے ہیں آزادی ہم کیا چاہتے ہیں آزادی زور سے بولو آزادی للکار